गुड मॉर्निंग क्लास। आज हम इंग्लिश की क्लास में करेंगे साउंड ऑफ आई। ओके, सबसे पहले बेटा आप डेट मेंशन करेंगे, आज जो डेट है, फिर क्लास वर्क। ओके, नेक्स्ट SIT सिट। नीट एंड क्लीन वर्क करेंगे सभी बच्चे अपना। PIT पिट। BIN बिन। LIP लिप। ZIP जिप। TIN टिन। FIG फिग। ये सभी 7 वर्ड्स हैं। सभी बच्चे अपनी कॉपीज में करेंगे, इंग्लिश की कॉपी में। नीट एंड क्लीन वर्क होना चाहिए सभी बच्चों का, और प्रॉपर लाइन में करेंगे। ओके, थैंक यू।